तो गाइस अभी हम डैम में आए थे और ये देख सकते हैं आप, नज़ारा बहुत ही खुशनुमा है। तो ऐसे में मेरे को एक शेर याद आया कि लोग टूट जाते हैं एक घर बनाने में और तुम तरस नहीं खाते बस्तियां जलाने में। और अगला जो शेर है वो मैं सूरज सर की नज़र करना चाहता हूँ। दिखा दो सूरज सर को एक बार। सूरज सर ये आपके लिए है कि हर धड़कते हुए पत्थर को तुम दिल समझते हो। हर धड़कते हुए पत्थर को तुम दिल समझते हो। बिल्कुल समझते हैं। अजी उम्रें गुजर जाती हैं दिल को दिल बनाने में। वाह वाह वाह।